Get an introduction to NumPy array. Okay, so basically the first important question what arises is what is NumPy? Okay, so basically NumPy is a Python package that stands for numerical Python. Okay, you can say a core library for scientific computing, or which contains some n-dimensional array objects, right? So, where is this NumPy used? Okay, so Python NumPy array provide tool for, you know, like C, C++, various languages, and is also used in the linear algebra random number capabilities. Okay, so if I define here, like with a notation, let me first make it here. So, what I ask is, what is NumPy? And let's just see if this works. So, NumPy is a Python package that stands for numerical Python. Is this working? No. Alright, leave it. This is something else, identifying something else. Alright. So, NumPy is a Python package stands for. Okay, I'm just writing it in a short way. So it stands for numerical, I'm missing there. Python. Okay, and it is the core of scientific computing. So based on this, there ahead you will be learning a module called as SciPy. Okay, scientific computing. Abhi, you would have a question that, so where is NumPy used? Right. So these NumPy arrays provide tools for C, C++, as I said, right? So basically used in linear algebra random number capabilities. Okay. Alright. So what is NumPy is clear. That is a Python package that stands for basically numerical Python, and it is the core of scientific computing. I think that is clear. Right. And why, what is where is NumPy used? Oh, sorry, this is not what, this is where it is used. Okay, next question. Now we need to understand the heading, that is NumPy array. NumPy array. Okay. So what is NumPy array? No. So a NumPy array or an NP array, we call it as a powerful n-dimensional array object, which is in a form of rows and columns. So basically list ki tarah hota hai. है ना, जैसे आपने अरेज या लिस्ट पढ़ा हुआ है पाइथन पे, सेम इट इज अकॉर्डिंग टू दैट, बट इट इज इन द फॉर्म ऑफ सम रोज एंड कॉलम्स. ठीक है, तो यहाँ पे देयर विल बी डायमेंशंस. डायमेंशंस यू अंडरस्टैंड, वन डायमेंशन, टू डायमेंशन, थ्री डायमेंशन, अ पेपर लाइक अ पेपर, देन डबल पेपर, ट्रिपल पेपर, एंड सो ऑन, देन अ बंच ऑफ रोज एंड कॉलम्स मेक देयर अ डेटा फ्रेम एंड देन कंसिस्टिंग ऑफ सम अरेज. एक डायमेंशंस फॉर्म होते हैं. Okay, so what we say that a NumPy array is a powerful n dimension
और हम क्या बुलाते हैं इसको, एनडी एरे। आप देखोगे मेनी टाइम्स इन द प्रोग्राम्स यू विल गेट दिस एनडी एरे। सो दिस डिस्क्राइब्स द कलेक्शन ऑफ आइटम्स ऑफ अ सेम डेटा टाइप। ठीक है, नंपी एरे में क्या होता है कि एलिमेंट्स है ना, एलिमेंट्स और या आप बोल दो जो भी आइटम्स यू विल बी हैविंग इन योर एरे विल बी ऑफ अ सेम डेटा टाइप। ठीक है, चलो। सो देयर कम्स अगेन टॉपिक कॉल इज डेटा टाइप। नाउ व्हाट डेटा टाइप है, so every item in an nd array, now whenever I call nd array it's an numpy array, okay, so every item in an nd array takes the same size of block in a memory, okay, so each of a particular data has a type that is called as d type, okay, so here data type will be called as d type, clear hai sabko। हमने जब बात की डायमेंशंस की तो लेट्स सी डायमेंशंस। तो क्या कहा मैंने कि डायमेंशंस है या आप सिंगल डायमेंशन मल्टी डायमेंशंस है ना। चलो डायमेंशंस को थोड़ा बड़ा कर दें। So, very single thing that is your single dimension, या आप बोल लो कि one dimension, one D array, ठीक है? Now, the before making array, सबसे पहले what we will create as arrays, सबसे पहले विल क्रिएट द नंपी पैकेज एंड चेक द वर्जन ऑफ नंपी वी आर यूजिंग। ठीक है, तो हियर वी विल क्रिएट अ कोड, राइट इट। So import numpy as whatever you take as a standard form, okay, as may you have a lot of things, anything you can take, np, okay, after importing what I need is to print the version of numpy. So I'll write np dot underscore underscore version. अभी आप साथ में कोड करोगे तो इट विल बी बेटर। ठीक है, एक एक कोड साथ में आप करो।
Oh, we'll be having, because it is a vast package. Okay. And by this week, we will try to sum up the NumPy and the SciPy or NumPy and the packages of Pandas, some sort of. So we are using 1.19.2. Clear? कैसे देखा आपने numpy dot underscore underscore versions. अभी single dimension चाहिए, तो you need to create an array. Okay. तो dimension से पहले, let's see how to create an array. When we are talking about arrays, how to create array? कैसे क्रिएट करना है? You need to write np dot. अभी you'll be getting functions. कितने functions you are having inside NumPy? अभी आएंगे. Let me have a tab. Come. It's not working. अच्छा, leave it for now. Second line में देखते हैं. NumPy dot array आप create करोगे, you will be giving the tuple bracket, that is your parenthesis. Inside this, you will be giving a list bracket or a tuple bracket. Depends on you. But I prefer that you go with the list bracket. आप ये भी दे सकते हो, आप ये भी दे सकते हो. ठीक है? But I will prefer that you go with this. At list bracket inside a tuple bracket. अब here you define 0, 1, 2, and 3. चल, तो this is a numpy array. अभी आपने create किया. अब इसको हम एक name दे देते हैं arr1, array 1. ठीक है? तो array 1 will be printed and you are getting an array of 0, 1, 2, 3. ठीक है? So you created an array. This is a way of creating an array. Clear as of any doubts? No, sir. है ना? चलो. So array 2 create करते हैं. ये फंक्शंस क्यों नहीं आ रहे हैं? Let me have a look. What is the problem? Why this tab is not working? It's working. The problem is not there. So, abhi dimensions ki baat kare, to array banana seekh gaye kis tarah se karna hai. Na abhi dimensions ki baat karte hain. Nd dimensions of array dekhe. ठीक है? इसमें let's say one dimension का array create करते हैं. कैसे क्रिएट करेंगे? np dot tab is not working. np dot an array. अब let's say it is for one dimension, तो आपको एक ही single bracket रखना है. Okay, you just keep want to keep only one list bracket. 0, 1, 2, 3. Same thing. Okay, and how you will determine, अभी तो you understand that this is of one dimension. ठीक है? Dimensions we will check on later onwards. ARR of 2D. 2 dimension कैसे बनेगा? np dot an array.
अब आपको दो लिस्ट ब्रैकेट रखने हैं, वन एंड टू, दैट्स इट। अब आप इनसाइड आप लिख लो 0, 1, 2, 3, ठीक है। इसके बाद यू हैव टू गिव अ कॉमा हेयर, अनदर लिस्ट ब्रैकेट 3, 4, 5, 6, 4, 5, 6, 7. So the only thing what you need to focus is the starting list bracket and the ending list bracket to understand the number of dimensions. Here the starting list bracket is 2 and the ending list bracket is again 2. Take a simple example. A R R 3 D 3 dimension. NP dot array 1, 2, 3. So 0, 1, 3, 5, 7, 9, 11, 14, 15, 17, ये हो गया आपके। अब आप इसको ऐसा भी रख सकते हो और इनको ऐसा भी रख सकते हो, डिपेंड्स ऑन यू हाउ यू आर कीपिंग। इज दिस बेटर या पहला वाला फॉर्मेट बेटर था? अंडरस्टैंडिंग किस में ज्यादा क्लियर हो रहा है? चलिए ठीक है, सबके लिए ठीक है ना ये? चलो ठीक है, चलो लेट इट बी लाइक दिस। ओके, सो ए आर आर ऑफ 1D थ्रू 2D 3D हमने सब क्रिएट कर दिया, फर्स्ट 3 ब्रैकेट, फर्स्ट सेकंड ब्रैकेट, 1 ब्रैकेट, क्लियर हो गया। तो ऐसे समझ गए कि ये इतने डायमेंशंस का है। So let's suppose, अगर logically if we say that if we need to create a 10 dimension array, तो क्या मुझे 10 brackets लगाने पड़ेंगे? Like ऐसा लिखूंगा क्या, np dot an array 1 2, स्टेक्स तो होंगे इसमें 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ऐसे करके क्रिएट करते जाऊंगा क्या? नहीं। So there must be some ways. So how to check this? How to check the dimension? So we have a function called as ndmin for setting the minimum number of dimensions and ndim to find the number of dimensions. So we'll be using the function. Okay, ndim. So let's see. So we want to see the values for arr1 dimension dot ndim. arr2 dimension dot ndim. Abhi kaam kar raha hai. arr dimension dot nd. Okay, so what do we see? A tuple consisting of results of 1, 2, and 3. Clear hai sabko? Yes sir. Haan, abhi jo humne 10 wala question pucha tha usko kaise karenge? Let's see that how to set the number of dimension. अब number of dimension check करने, set करने, तो कैसे set करेंगे? We will use ndmin. कैसे? Let's say arr of 10 dimension if you want to create. कैसे करेंगे इसको? np dot an array, ठीक है,
अब इसको मैं सिंगल डायमेंशन में लिख दे रहा हूँ, 11, 12, 13, 14, 15. And in this side, I'll give a parameter that nd min is equals to 10. So if I check that arr 10d and arr 10d dot nd, something, okay. So what do you see there is a 10 brackets array and the dimensions is 10. Clear ho gaya? Yes sir. Hai na? So abhi sabse important note is this, that every time multiple values printing in array will be given in tuple form. ये याद रखना कि जितने भी time if you are printing multiple values, okay, if you are printing multiple values, every time you are going to get answers in a tuple format. जैसे यहाँ पे आपको tuple में मिला, यहाँ पे भी multiple tuples में मिले, ठीक है, यहाँ पे भी you get an array, okay? चलो आगे देखते हैं. So this is all about how to set and all to see. अब see, every array has its own data type. है ना, सब array का अपना अपना data type होता है. तो हाउ टू सी द डेटा टाइप्स ना, डी टाइप्स मैंने कहा था टाइप चेकिंग नहीं करेंगे, विल जस्ट राइट गो विद दी चेकिंग द डेटा टाइप एंड यहाँ पे स्टार मार्क देके in nd array d type is same for the complete array respective array. So in array nd array data type is same for the complete respective array. So ek array pe if you have acha array according to hierarchy, ओके, चल देखते हैं. सो लेट्स से कि ए वन वन एरे वन वन का डेटा टाइप वी नीड टू चेक. सो हमको क्या पता चला कि डेटा टाइप है क्या, इंटीजर ऑफ 64 बिट्स. ओके फाइन, इसका भी इंटीजर 64 बिट्स. तो बाय डिफॉल्ट व्हेन यू आर राइटिंग इंटीजर यू आर गेटिंग अ 64 बिट्स. डिपेंड करता मशीन्स पर भी कि व्हिच मशीन यू आर हैविंग ऑफ व्हिच टाइप. ओके, इसके आगे चलते हैं. लेट्स सी व्हाट आर द डिफरेंट डेटा टाइप्स देन. सो इफ वी आर क्रिएटिंग एन एरे ऑफ अ डिफरेंट डेटा टाइप, will create np dot an array. Hierarchy देखते हैं. Single element create करे 1, 2, 3 और एक point दे दिया 4 point. Just giving a point, कुछ नहीं और create करते. तो arr dt तो पहले you see how it looks.
तो ये तो ऐसा बन गया 1 2 3 4, और सारे वैल्यूज व्हाट यू सी इज इन फ्लोट, है ना। इफ यू हैव पुट एनी एलिमेंट इन अ फ्लोट, आपके कंप्लीट एरे का वैल्यू क्या हो गया, फ्लोट में हो गया। तो अब आप कैसे चेक करोगे, ए आर डी टी डॉट द डेटा टाइप, क्या मिला, फ्लोट ऑफ 64 बिट्स। अभी इन्हीं में इफ यू मेक अ चेंज हेयर, ऐसा आप दे दो 4j, रन करो, कंप्लीटली क्या हो गया, कॉम्प्लेक्स डेटा टाइप विल चेंज, कॉम्प्लेक्स 128 बिट्स, अगेन अ चेंज 5, कंप्लीटली यूनिकोड्स, डेटा टाइप यूनिकोड ऑफ 64 बिट्स, मतलब अल्फाबेट्स या स्ट्रिंग्स। सबको क्लियर है अभी कैसे चल रहा है? यस सर। ऑलराइट, तो अभी हम यहाँ से हटा देते हैं और फ्लोट तक ही रहने देते हैं। तो लास्ट क्लास में हमने देखा था डेटा फ्रेम्स कैसे एग्जिस्ट करते हैं, है ना। तो नंपाई के अब कुछ इम्पोर्टेंट फंक्शंस पर ध्यान देते हैं। जैसा कि मैंने बोला था आपको, क्लासरूम में शेयर किया गया था, आप लोगों ने देखा क्या, चीट कोड्स जो शेयर किया गया था आप लोगों को नंपाई के। चलो ठीक है, नहीं देखा होगा तो भी प्रॉब्लम नहीं है। आपने नंपाई बनाना देख लिया, किस तरह से यू क्रिएट नंपाई एरेज, है ना। चलो, तो व्हाट यू हैव, अब डेटा टाइप आपको जो दिख रहा है इंटीजर 64, फ्लोट 64, है ना। तो इन डेटा टाइप्स का एक पर्टिकुलर फॉर्मेट होगा, है ना। इंटीजर 64 मिल रहा है, फ्लोट 64 मिल रहा है, तो व्हाई देयर इज समथिंग लाइक, अगर एक लिस्ट मैं क्रिएट करता हूँ, लिस्ट वन एल वन, एंड मैं यहां पर ऐसा लिखूं 1 2 3 4, फोर डॉट, तो एल वन में तो मुझे सारे एग्जैक्ट एलिमेंट्स मिल रहे हैं जैसा मैंने लिखा। तो वाई इट चेंज इन द एरे, सो द मेजर डिफरेंस बिटवीन द लिस्ट एंड एरे इज दैट यू कैन टेक एज मेनी एलिमेंट्स यू वॉन्ट इन द लिस्ट एंड ऑल्सो इन द एरे, बट द डिफरेंस इज दैट इन लिस्ट यू विल not lose their own identification, but in the array you will be losing its own identification. Integer can be converted in float and can be converted also in the complex and also in the Unicode and much more further, है ना। so 64 के अलावा 32 when you get, कैसे देखते हैं। तो डेटा टाइप के बाद भी कुछ समथिंग है, ARR 1, इसका डेटा टाइप क्या होगा, मिल गया। बट इस डेटा टाइप का भी पर्टिकुलर कुछ फंक्शन है कि इस डेटा टाइप के अंदर कैरेक्टर्स मिल, राइट। अभी कैरेक्टर्स क्या है ये पढ़ेंगे बाद। चलो इसके बाद के काइंड, अच्छा काइंड पे गए तो आई, आई क्या है, इंटीजर, समझ में आ रही बात। सर काइंड से क्या चेक होगा? इंटीजर फ्लोट ये पता करते हैं, i2 i4 i1, है ना। अभी पता, देखो अभी लेट्स से इफ आई एम राइटिंग np डॉट एन एरे, ठीक है, एक सिंगल 10 20 30, अच्छा 10 20 30 का क्रिएट कर दिए, और यहाँ पर मैंने डेटा टाइप अब असाइन करना है। तो असाइन में मैंने कर दिया i2 कर दिया। तो पहला तो एरे प्रिंट होगा कैसा,
क्या प्रिंट हुआ 16, अच्छा इसको i4 किया तो 32, i8 किया तो कुछ नहीं, i16 किया तो कुछ नहीं, i16 अंडरस्टूड नहीं है, तो i8 तक किया तो मिल गया आपको एज नॉर्मल, i4 किया तो 32 बिट्स, समझ में आ रहा है? तो ये बिट्स पे डिपेंड करता है, i4 किया तो 8 बिट्स, ठीक है, सिंपल i किया तो इंटीजर मिल रहा 32 बिट्स का, समझ में आया? तो i आपको क्या बता रहा है, दिस इज अ काइंड ऑफ इंटीजर, ठीक है, और ARR1 dot d type आपको दिख रहा था 64 integer of 64 bits, ठीक है, simpler यही है, तो kind में you got i, चलो इसके आगे देखते हैं, सारे functions one by one इसी के अंदर मिल जाएंगे, अच्छा function का name क्या name है, integer of 64 bit है, बहुत अच्छे, NDME shape str, ठीक है, shape क्या है अभी देखेंगे बाद में, shape size क्या आता है, numpy में different we have type, so numpy का integer 64 bits, समझ में आ गया, integer 64 bits किसका है, numpy package का, numpy के class का, clear हो गया सब चीज, कोई doubts अभी तक, no sir, सो डेटा टाइप अभी क्लियर है, डेटा टाइप में यू कैन ऑल्सो राइट एनपी डॉट डेटा टाइप ऑफ कम्प्लेक्स, आपको कम्प्लेक्स बनाना भी है तो आपने नहीं दिया है तो भी यू कैन मेक इट लाइक एनपी डॉट कम्प्लेक्स, कम्प्लेक्स दे दो 128 बिट्स का कम्प्लेक्स यू वांट, रन कर दो बन जाएगा, सिंपल है, ओके, सो इंटीजर 8, इंटीजर 16, इंटीजर 32, इंटीजर 64 कैन बी रिप्लेस्ड बाय i1, i2, i4 ऐसा, अभी ये इन पे डिपेंड करता है आइटम साइज, साइज 6, अभी थ्री टॉपिक्स आर इम्पोर्टेंट है, शेप, साइज, आइटम, कन्फ्यूजन्स बहुत होते हैं इनमें, काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूजन्स क्रिएट करते हैं इस पर कि वॉट इज शेप, वॉट इज साइज एंड वॉट इज आइटम साइज, देखते, तो वेन वी टॉक अबाउट शेप ऑफ ए एरे तो इट रिटर्न्स यू बेसिकली अ टपल कंसिस्टिंग ऑफ डायमेंशन, अब इसमें डायमेंशन होंगे कि वो वन डायमेंशन का है कि टू डायमेंशन का, थ्री डायमेंशन का, तो इफ वन डायमेंशन देन ऑब्वियसली एक पर्टिकुलर एक्स एक्सिस मिलेगा, कोई वाई एक्सिस नहीं होगा, है ना, टू डायमेंशन है तो एक्स वाई एक्सिस होंगे, थ्री डायमेंशन तो एक्स वाई जेड भी होगा, है ना, तो वन डायमेंशन का शेप इफ यू सी, you see one dimension shape, you get 4 cross nothing because one dimension याद करो तो 0, 1, 2, 3 लिखा है सिर्फ हमने, तो सिर्फ 4 है और कोई rows तो है नहीं, similarly अगर we are checking for the 2 dimension we'll get results, चलो थ्री डायमेंशन को लिया तो फिर टू डायमेंशन ले लिया पहले, व्हाट यू गेट, टू क्रॉस फोर है ना, टू रोज फोर कॉलम्स, एक पर्टिकुलर, अच्छा अगर आप भूल रहे हो तो थोड़ा बैक जाके देख ले, एडी टू में हमने क्या किया, टू रोज क्रिएट किया, पर्टिकुलर रोज में फोर नंबर ऑफ एलिमेंट्स हैं, एवरी रो इज हैविंग फोर एलिमेंट्स, या आप बोलो कि टू रोज और फोर कॉलम्स हैं,
ठीक है, दिस इज योर शेप, क्लियर हो गया शेप? कोई दिक्कत है शेप में? नहीं हो, चलो। इसके बाद विल लुक ऑन साइज। अभी याद करो लेंथ हम निकालते थे LEN, LEN करके एक फंक्शन है, ARR लगा दिया और ARR1 का लेंथ निकाला तो 4 आ गया। तो NumPy में लेंथ इफ यू वांट टू टेक आउट यू हैव अ फंक्शन कॉल्ड साइज। आपने लिख दिया एरे साइज, आपने एरे का नेम लिख दिया और आपने देख दिया साइज। तो साइज आपको बताया 9। तो 9, व्हाट इज द 9? 9 इज नंबर ऑफ एलिमेंट्स प्रेजेंट इन द एरे। अच्छा, आपने लिख दिया लेंथ ऑफ तो लेंथ ऑफ ARR 3D कितना निकला? 1। क्यों? क्योंकि इफ यू लुक टू ARR 3D ये सारा कुछ कंसिस्ट तो एक ही ब्रैकेट में है ना, अगर आपको याद हो। एवरीथिंग इज कंसिस्टिंग इन वन पर्टिकुलर ब्रैकेट, ये देखो। तो लेंथ यू विल बी गेटिंग ओनली 1 इफ यू सी है ना। थोड़ा जूम इन कर दूं तो ध्यान से देखो, एवरीथिंग इज देयर इन वन पर्टिकुलर ब्रैकेट, तो लेंथ आपको 1 ही मिलेगा। तो इफ यू आर चेकिंग एन एरेज लेंथ विद द लेंथ फंक्शन आप रॉन्ग हो गए, अंटिल एंड अनलेस इट इज वन डायमेंशन। वन डायमेंशन होगा तो करेक्ट मिलेगा, नहीं तो यू विल बी गेटिंग फॉल्स। तो उसके लिए व्हाट यू हैव? साइज, ठीक है। चलो, तो व्हाट इज दिस आइटम साइज देन? इंडिविजुअल एलिमेंट का साइज क्रिएट बताता है। जैसे 2D का साइज देखा तो 8, क्योंकि 2 क्रॉस 4 एलिमेंट्स हैं, तो लेंथ गलत बताएगा। रॉन्ग रिजल्ट्स, ठीक है। अभी अब आइटम साइज, अभी आइटम साइज कैसे काम करता है? आइटम साइज व्हाट आई सेड इज द इंडिविजुअल एलिमेंट साइज ऑफ द एलिमेंट। क्या मिला? 8 है ना। तो व्हाट इज दिस 8 नाउ? अच्छा, साइज आपको 8 मिला, आइटम साइज भी आपको 8 मिल रहा है, ठीक है। तो एक बार एरे का क्या चेक करेंगे? डेटा टाइप, डेटा टाइप का क्या देखना है हमको? आइटम साइज का फॉर्मूला ये है, कि आइटम साइज इज इक्वल्स टू एनपी डॉट, कोई भी एरे हो, ओके, एनपी डॉट एरे, अब जो भी एरे हो डॉट, इसका जो भी डेटा टाइप निकल रहा हो, ठीक है, डेटा टाइप का जो एलिमेंट, जो लास्ट के नंबर्स होते हैं, 64 आया या 32 आया, जो भी आया, ओके, डेटा टाइप का जो भी कंसिस्टिंग नंबर निकल रहा है, सो कॉल्ड जो भी आया, डिवाइडेड बाय, सिंगल डिवीजन करना है ना, वो 8 से डिविजिबल है, तो डिवाइड बाय 8, जो भी आंसर यू विल गेट, दैट इज योर आइटम साइज।
this is the formula. Let's say you need to deal with the item size. ये आइटम साइज का फॉर्मूला है। अब इसको कैसे निकाले, चलो 8 कैसे आया देखते हैं। इसका कितना आया 64, सिंपल है। 64 को डिवाइड कर दो आप 8 से, 8.0 इंटीजर डिवीजन बोला हूं ना, तो इंटीजर डिवीजन ये आपका डेटा टाइप। अभी लेट सपोज हमने कोई 32 बिट्स का बनाया क्या यहाँ पे, कुछ कंप्लेंट भी बनाया क्या, नहीं बनाया क्या, ये तो बनाया। अच्छा इसमें नेमिंग नहीं किया है, चलो ठीक है। थर्टी टू बिट्स का बना, मुझे बताओ इसका डेटा टाइप कितना आएगा। अच्छा डेटा टाइप बोल रहा, आइटम साइज कितना आएगा, व्हाट वुड बी द आइटम साइज, जल्दी बताओ। 32। देखो यहाँ पे आपको 32 मिलेगा, मैंने तो लिख ही दिया है कि 32 बिट्स हैं। आइटम साइज कितना होगा, डिवाइड बाय 8 कर दो, 4 आंसर आएगा ना। यस सर। ना क्योंकि मैंने तो इंटीजर 32 बिट्स तो डिफाइन कर ही दिया कि एमपी ऑफ इंटीजर ऑफ 32 बिट्स है। अच्छा पैरामीटर नहीं लिखा कि डी टाइप इज इक्वल्स टू, बट है तो वही है ना। तो आपको क्या मिल गया, एक डेटा टाइप नेम मिल गया और आइटम साइज। अभी क्लियर है कि शेप क्या बताता है आपको और साइज क्या बताता है, आइटम साइज क्या बताता है। बाद में डाउट नहीं होना इसमें, ठीक है। बाद में क्योंकि डेटा फ्रेम्स पर काम करते हैं तो स्टूडेंट्स ऑफ डाउट, सर आइटम साइज तो ये बताता था सर, शेप में तो ऐसा आता था, तो ये डाउट नहीं रखना। चलो एरे 2D का शेप अगर देखते हैं, क्या बताया आपको 2x4। अच्छा मैथमेटिक्स में आपने आपने ये पढ़ा होगा ट्रांसपोज, रोज कॉलम में और कॉलम रोज पे है ना, तो शेप के जैसा वी हैव। अच्छा यहाँ पे एक और टॉपिक डाल देते हैं तो उसको भी पढ़ देते हैं साथ में, रीशेप। तो रीशेप में यू जस्ट चेंज, ठीक है, आप बस रोज कॉलम और कॉलम रोज कर देते हैं आप। ऐसा इम्पॉर्टेंट और नेसेसरी नहीं है कि आप वैसा ही करते हो। अब 15 है तो 3x5 रखो या 5x3 रखो। 16 आया, इवन नंबर्स आते हैं तो यू हैव पॉसिबिलिटीज, ठीक है। 4x2 है, 8 एलिमेंट्स हैं, 2 rows 4 columns है, 8 एलिमेंट्स हैं। आप रीशेप करो 1x4 में, 1x8 में, 8x1 में, 2x4 में, 4x2 में, और कोई ऑप्शन हैं क्या? अरे 8 का पॉसिबिलिटीज निकालना है तो 1x8 करो है ना, या 8x1 करो, या 2x4 करो, या 4x2 करो। अरे हट गया कैसे, 4x2 करो। और कोई पॉसिबिलिटीज हैं क्या 8 के? नहीं ना, नो सर। तो इनमें बस 4x2 है, 2x4 है, हम इनको 4x2 कर सकते ज़्यादा से ज़्यादा। तो क्या करेंगे, ARR 2D को अगर रीशेप करना है तो ARR 2D का रीशेप है, तो क्या करेंगे इसको, रीशेप किस में करना है, 4x2 में करना है, तो ARR 2D रीशेप आपको दिखेगा 4 रोज
यस सर, समझ गया एक बात, ऐसे चलता है। यस सर। अभी इसमें 8 एलिमेंट्स होते तो क्या करते हैं? चलो क्रिएट करते हैं, तो एक एरे क्रिएट करते हैं रैंडम एरे ए आर, ठीक है, और कितना डायमेंशंस कर दें, 2 डायमेंशन ही क्रिएट करेंगे, ठीक है, तो ए टू डाल देते हैं नाम, और एन पी डॉट अरेंज ऑफ 20 एलिमेंट्स है ना, 4x5, हाँ चलो 20 एलिमेंट्स दे दिया हमने, 16 भी दे दिया, चलो 16 एलिमेंट्स दे दिया, 16 दे दिया, और तो डायमेंशंस दे देते हैं एनडी मेन इक्वल्स टू 2, तो ए टू का शेप क्या हो जाएगा, अच्छा हाँ इस टर्मिनेट, तो 4x4 रख रहा हूँ अभी, तो ए टू कैसा दिखेगा आपको, 4 रोज और 4 कॉलम्स में, सिंपल है। अरेंज ऑफ 16 क्या होता है आपको, एरेज रेंज ऑफ 16, मतलब रेंज आपने पढ़ा है ना पाइथन में, बताया था मैंने, जब भी रेंज आएगा तो लास्ट नंबर इंक्लूड नहीं होगा, तो स्टार्टिंग 0 से 15 तक सारे एलिमेंट्स आ गए, और रीशेप किसमें कर दिया, 4 रोज और 4 कॉलम्स में, नहीं तो क्या होता है, ये एक सिंगल डायमेंशन एरे क्रिएट होता, ऐसा हमने क्या किया, इसको रीशेप किया किसमें, 4x4, अच्छा दोबारा से रीशेप करना है A2R, इसका रीशेप करेंगे तो क्या हो जाएगा, ए टू डॉट रीशेप, रीशेप किया किसमें, मान लो रीशेप कर रहे हैं, अभी रीशेप में भी है पॉसिबिलिटीज, 16 है ना, तो 8x2 करे, 2x8 करे, 1x16 करे, 16x1 करे, 4x4 तो है ही, तो 2x8 कर देते हैं, तो A2R ऐसा होता है, तो दिस इज ऑल अबाउट रीशेप, ठीक है, तो आज यहीं पे विल सम अप।